नमस्कार दोस्तों, नोटिस टेक में आपका स्वागत है। आज ये टाटा एसी गोल्ड है, ये स्टार्ट नहीं हो रहा है। ये गाड़ी जो है रास्ते पे है, ये देख सकता है। ये एससीआर लाइट और चेक लाइट ब्लिंक कर रहा है गाड़ी का, ठीक है। और आपको पता ही है, ये लाइट ब्लिंक करने से गाड़ी स्टार्ट नहीं होता है। क्रैंक कीजिए भाई, क्रैंकिंग मारो। अभी हम लोग क्रैंकिंग कर रहा है इसको, स्टार्ट नहीं हो रहा है। अब इसको हम रीसेट करेंगे। ये रीसेट आ गया, इसको सब रीसेट करेंगे। रीसेट करने के बाद फिर कट आउट आएंगे। डायग्नोस करने के बाद अभी एक तो आ गया नॉक सेंसर का कोड है ये, और हम रीसेट करने के साथ साथ ये जो चेक लाइट फ्लैश कर रहा था वो भी स्टॉप हो गया, ठीक है। अभी सिर्फ एससीआर का लाइट फ्लैश ना। अभी गाड़ी हमारा स्टार्ट हो गया, ठीक है। अभी इसको सर्विस रिजनेशन होने के बाद ये बाकी सारा लाइट चला जाएगा, ठीक है। तो अभी सर्विस रिजनेशन हो रहा है नहीं हमारे साथ। तो ये सर्विस रिजनेशन होने के बाद अभी हम आपको दिखाने वाला हूँ। ये देख सकते हैं हमारा काम कंप्लीट हो गया। अभी मीटर में कोई भी चेक लाइट नहीं है और एससीआर का लाइट भी कंप्लीट हो गया। अभी हम लोग का काम पूरा ख़त्म हो गया, ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया, ठीक है। तो ये देख सकते हैं गाड़ी इजीली स्टार्ट हो गया और मीटर में कोई भी चेक लाइट नहीं है, ठीक है। कोई भी मीटर में चेक लाइट नहीं है। अभी कंप्लीट हो गया हमारा गाड़ी, ठीक है। हम लोग का जो डिवाइस लगा हुआ है उसमें भी दिखाने वाला है आपको, ठीक है। ये ओके है, आइए, ठीक है। गाड़ी हो गया अभी आपका? वैसे हाँ हो गया, चला के देखो। सारा चेक लाइट चला गया, ठीक है। डिवाइस भी हमारा लगा हुआ है। तू चला के देख लो और एक बार चला के देख लो। हूँ। नो DTC आ रहा है, ये देख सकते हैं, नो DTC बोल के आ रहा है अभी, ठीक है। ठीक है। गाड़ी में कोई DTC नहीं है कोई अभी, DTC नहीं है अभी। मीटर में भी कोई चेक लाइट नहीं है, ठीक है। ये हमारा डिवाइस है, ठीक है। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग, ठीक है। थैंक यू।